ये देखिए फ्रेंड्स, ये मुर्गी जो है लगता है कुड़क हो चुकी है। ये देखिए 2 अंडे इसके नीचे पड़े हैं और ये कुड़क हो चुकी है। हम इसके नीचे से जो है अंडे हटा देंगे अभी फ़िलहाल के लिए, क्योंकि नहीं तो इन अंडों का टेम्परेचर अलग अलग हो जाएगा। ये देखिए